बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, मैं आपको अपने ही यूट्यूब चैनल पे मलिक जी टीवी के ऊपर वेलकम करता हूँ। दोस्तों, अगर आज मैं आपके साथ वीडियो शेयर कर रहा हूँ जो कि इंडिया का तैयारा हंगामी तौर पे जो सऊदीया के लिए रवानी था उसको लैंडिंग करवाया गया केरला एयरपोर्ट के ऊपर, और वजूहात जो बताई गई है उसका भी आपके साथ शेयर करूँगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाजमी लाइक किया करें और शेयर किया करें, और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी किया करें। दोस्तों, इसको जो लैंडिंग करवाया गया है उसकी वजूहात क्या थी, उसका जो बताया जा रहा हुआ है कि उसके सामने वाले शीशे के ऊपर जो है एक मामूली सा बाल आने की वजह से उसको हंगामी लैंडिंग करवाई गई। और वो जो जहाज़ है, ये जो फ़्लाइट थी, ये सिर्फ़ और सिर्फ तिजारती सामान के लिए थी। और 8 बंदों पर जो इनका इदारा था, जो इनका पूरा एक ग्रुप था, 8 बंदों पर ग्रुप था इनका जो मुश्तमिल था। और उन 8 बंदों में से कोई भी जानी माली नुकसान नहीं हुआ। और बताया जा रहा है कि इनको जो है अच्छे तरीके से जो है वो उनको हंगामी तौर पे लैंडिंग करवा के उनको अच्छे तरीके से उतार दिया गया, और जो सेटअप था वो किया गया है। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।